काफी पशुपालकों के कमेंट आ रहे थे भाई गुजरात जा नहीं सकते, हरियाणा में गिर गायें आप भाई गिर गायें दिखाओ, तो आप भाइयों के लिए स्पेशल जो डिमांड के ऊपर गिर गायें लेकर के आ रहा हूँ भाई। प्रकाश डेयरी फार्म करनाल से जो वीडियो लेकर के आ रहा हूँ, बहुत ही अच्छी हाइट लंबाई की गायें हैं, आप देख पा रहे हैं। तो भाई साहब ये इस गाय का कौन सा ब्यात है, कितना दूध है? सर ये गौ माता का दूसरी ब्यात किया है, कल की ब्याही है, नीचे बची है। अभी हमने खींच में से गौ माता को खाली नहीं करा सर। अच्छा। लगभग सर 20 किलो की हमारी गिर गौ माता रहने वाली है, बिल्कुल धार चौए की शांत है, बिल्कुल ठंडी है, देख सकते हैं बिल्कुल जी। और कीमत की बात करें सर, आज का जो इसका कीमत है 1,20,000 रुपये गौ माता की। 1,20,000 रुपये जी। 20 लीटर दूध निकाल देगी बिल्कुल सर, ये देख सकते हैं जी। और शराफत देख सकते हैं सर गौ माता की, जी बिल्कुल ठंडे स्वभाव की जो गाय हैं आप देख पा रहे हैं जी। कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, अपना संपर्क कर सकते हैं।